जंगल में एक पेड़ टूट के गिरा और उसके आसपास कोई नहीं है उसे सुनने के लिए। तो क्या उस पेड़ के गिरने की आवाज होगी? ऑब्वियसली होगी। नहीं, बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि आवाज आपके दिमाग में है, मेरे दिमाग में है, लेकिन हमारे बीच में जो जगह है वहाँ कोई आवाज नहीं है, सिर्फ वाइब्रेशन है। जैसे मैंने ताली मारी तो मेरी स्किन वाइब्रेट हुई, जिसने आसपास की हवा को वाइब्रेट किया। फिर ये वाइब्रेशन हवा के जरिए मेरे कान के पर्दे पर लगी और जैसे ही ये दिमाग को पता लगा तो दिमाग ने एक आवाज बना दी, जिसको हमने कहा ताली की आवाज। लेकिन रियलिटी में ताली ने कोई आवाज नहीं बनाई, ताली ने तो सिर्फ हवा वाइब्रेट की। ये आवाज आपके दिमाग ने बनाई और खोपड़ी में